Hello everyone, this is Dr. सपना कटवा, MS एनोरेक्टल सर्जन। पाइल्स के ऑपरेशन की लेटेस्ट टेक्निक में MIPH आता है, तो आज हम MIPH के बारे में बात करेंगे। MIPH मतलब मिनिमली इन्वेसिव प्रोसीजर फॉर हेमरॉइड्स। इस प्रोसीजर में एनल कैनाल के अंदर सूजी हुई वेन्स को सर्कुलर हेमरॉइडल स्टेपलर की मदद से काट दिया जाता है, जिससे कि वहां स्टेपलर लाइन आ जाती है। इस प्रोसीजर में हेमरॉइडल वेन्स का ब्लड सप्लाई कट हो जाता है और हेमरॉइड्स डोनट के थ्रू बाहर आ जाते हैं। MIPH के एडवांटेजेस, तो इससे क्विक रिलीफ होता है, पेन कम होता है, ब्लीडिंग नहीं होती, स्टिच लाइन नहीं आती, एंड दिस इज आइडियल प्रोसीजर फॉर 3rd to 4th degree internal hemorrhoids, and it should not be done for external hemorrhoids. Thank you.